અમદાવાદના હાંસોલ વિસ્તારમાં આવેલા શ્રેય ઓર્કિડમાં આગ લાગ્યાની ઘટના બનવા પામી હતી ઘાયલોને સારવાર અર્થે સિવિલ હોસ્પિટલ ખાતે ખસેડવામાં આવ્યા હતા ત્રીજા માળે આગ લાગતા આ આગ ચોથા માળ સુધી પ્રસરી કુલ છ મકાનો આગની લપેટમાં આવી જવા પામ્યા હતા એસીમાં શોર્ટ સર્કિટ થતાં આગ લાગી હોવાનું પ્રાથમિક તપાસમાં જાણવા મળી રહ્યું છે એક રિપોર્ટ ગુજરાત ગીતા ન્યૂઝ અમદાવાદ શહેર हुई है, क्या किस तरह की तो प्राथमिक तपाशे में पता चल है कि जो अपने ए सी होते हैं उसका आउटडोर यूनिट होता है और उसमें ब्लास्ट हुआ बीस से पच्चीस लोग को रेस्क्यू किया गया दो एग्जिट बनाए गए थे एक जो ऑलरेडी स्ट्रेके से दूसरा जो फायर व्हीकल से एक्सटेंशन लीडर लेकर के बनाया गया और वहाँ से 20 से 25 लोग को वहाँ रेस्क्यू किया गया तो कितनी गाड़ियाँ आई है फायर अहमदाद फायर ब्रिगेड की 27 सेवन व्हीकल सत्ताईस व्हीकल यहाँ पे डिप्लॉय किए गए थे और जिससे हमको कंटिन्यू वाटर सप्लाई मिलते रहा सर ये घटना किस तरह घटी है जरा बारे में बताएंगे कि, कि कि हुआ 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 यानी क्या से से है किस तरह नहीं जैसे प्राथमिक तपास मिले कि जो एसी यूनिट था उसका आउटडोर यूनिट ब्लास्ट हुआ था और ये ऐसे और उसके बाद फिर ये फायर स्प्रेड हुई है फोर्थ फ्लोर में फिफ्थ फ्लोर में जो इंटीरियर वर्क था उसके कारण फायर बहुत जल्दी फैली है और स्मोक डेंस स्मोक यहाँ पे हमको देखने को मिला नहीं तकरीबन 20 से 25 लोग को सेफली रेस्क्यू किया गया जान मार की कोई मार का नुकसान तो बाद में पर जान का हानि नहीं हुई है